morning, class 9 students. Today we'll be starting a new chapter. This is chapter 6, My Childhood. And in this chapter, we'll study about our late president, Dr. Kalam. Can you think of any scientists who have also been statesmen? APJ Abdul Kalam, whose projects in space, defense and nuclear technology guided India into the 21st century, became our 11th president in 2002. He was also known as the Messiah Man. In his autobiography, Wings of Fire, he speaks of his childhood. Now in this chapter, we'll study about Dr. Kalam, his childhood, his family, and how after struggling, he has reached this place. This President of India. He was elected as President of India, 11th President. I was born into a middle class Tamil family in the island town of Rameshwaram in Madras state. My father, Jainabuddin, had neither much formal education nor much wealth. Despite these disadvantages, he possessed great innate wisdom and a true generosity of spirit. He had an ideal helpmate in my mother, Ashma. I did not recall the exact number of people she fed every day, but I am quite sure that far more outsiders ate with us than all the members of our own family put together. Now, Dr. Kalam, he was born in Rameshwaram, एक वहाँ पर एक आयोजन था रामेश्वरम जगह का नाम है मद्रास के और आगे जाके नीचे और पड़ता है वहाँ पर और इनके जो फादर थे जैनबुद्दीन जो थे वो उनके पास ज़्यादा वेल्थ नहीं थी दे वर नॉट रिच यू कैन से एंड और ज़्यादा एजुकेटेड भी नहीं थे इनकी माँ जो थी बट ही वॉज वेरी जेनरस रेडी टू हेल्प एनी बडी विद इन हिज लिमिट्स इनकी माँ जो थी वो ने ये देखा था अपने चाइल्डहुड में कि जितने कि इनके फैमिली मेंबर्स नहीं थे उसे कहीं ज़्यादा जो है आउटसाइडर्स इनके खाना खाते थे आई वॉज वन ऑफ माई चिल्ड्रेन आई वॉज वन ऑफ मेनी चिल्ड्रेन अ शॉर्ट बॉय विथ रैदर अनडिस्टिंग्विश्ड लुक्स क्वाइट शॉर्ट आपने देखे होंगे फोटोग्राफ्स में उनको बॉर्न टू टॉल एंड हैंडसम पेरेंट्स Whereas his parents were tall and handsome. We lived in an ancestral home which was built in the middle of the 19th century. It was a very large pakka house made of limestone and brick on the mosque street in Rameshwaram. My austere father, simple father, used to avoid all inessential comforts and luxuries. They were leading a very simple life. जो जरूरत की चीज़ है केवल उतना बाकी अननेसेसरी शो ऑफ या मेटीरियलिस्टिक बहुत अधिक चीज़ों की ये लोग का उपयोग नहीं करते थे हाउएवर ऑल नेसेसिटीज वर प्रोवाइडेड फॉर इन टर्म्स ऑफ फूड मेडिसिन और क्लोथ्स जो ज़रूरी है वो तो दिया ही जाएगा लेकिन अननेसेसरी एक्सपेंडिचर जो था वो नहीं था इनफैक्ट आई वुड से माइंड वाज वेरी सिक्योर चाइल्डहुड both materially and emotionally. The Second World War broke out in 1939 when I was 8 years old. For reasons I have never been able to understand, a sudden demand for tamarind seeds erupted in the market. I used to collect the seeds and sell them to a provision shop on Moss Street. ये जो है उसके tamarind seeds जो हैं वो बीन के और वहाँ पर एक shop भी Moss Street पे वहाँ पर बेच दिया करते थे अगेंस्ट कलेक्शन फेच मी द प्राइसली सम ऑफ वन आना माई ब्रदर इन लॉ जलालुद्दीन वुड टेल मी स्टोरीज अबाउट द वॉर विच आई वुड लेटर अटेम्प्ट टू ट्रेस इन द हेडलाइंस इन इनामी आर एरिया बीइंग आइसोलेटेड वाज कंप्लीटली अनअफेक्टेड बाय द वॉर इनका जहाँ ये रहते थे घर थोड़ा बाहर आउटस्कर्ट्स में होगा तो वहाँ कोई प्रभाव नहीं पड़ा था But soon India was forced to join the Allied forces and something like a state of emergency was declared. The first casualty came in the form of the suspension of the train halt at Rameshwaram station.
रामेश्वर स्टेशन पे जो है ट्रेन रुकती थी पर वो सस्पेंशन हो गया उसका. द न्यूज़ पेपर नाउ हैड टू बी बंडल्ड एंड थ्रोन आउट फ्रॉम द मूविंग ट्रेन ऑन द रामेश्वरम रोड. जो बंडल्स थे न्यूज़ पेपर के वो भी इन्होंने काम किया था बिटवीन रामेश्वरम एंड धनुषकोडी. That caused my cousin Samsuddin, who distributed newspaper in Rameshwaram, to look for a helping hand to catch the bundles, and as if naturally, I filled the slot. और इनके जो cousin थे Samsuddin, उनको फिर चाहिए था कोई कि क्योंकि चलती गाड़ी में से bundle फेंक दिए जाते थे. पहले रुकती थी गाड़ी Rameshwaram पे, फिर वो cancel हो गया था halt. तो इनके जो cousin थे Samsuddin, वो distribute करते थे. अब चलती गाड़ी में से bundle फेंक दिए जाते थे तो अब उसको उठा के रखना था तो उनको किसी हेल्पिंग हैंड की ज़रूरत थी तो वो जो है इन्होंने किया था. डॉक्टर कलाम ने वो जगह ली थी. Samsuddin helped me earn my first wages. Half a century later, I can still feel the surge of pride in earning my own money for the first time. बहुत खुशी हुई इनको जब इनको जो है वो उनकी अपनी अर्निंग थी मेहनत की थी तो ही वॉज ओवर थ्रिल्ड. Every child is born with some inherited characteristics into a specific socio-economic and emotional environment and trained in certain ways by figures of authority. I inherited honesty and self-discipline from my father, from my mother. I inherited faith in goodness and deep kindness and so did my three brothers and sisters. भाई पेरेंट्स से ही इनहेरिट करते हैं जो जीन्स उसमें आते हैं पेरेंट्स की आदतें आती हैं. तो वो ऐसे ही जो है क्योंकि इनकी माँ बहुत जेनरस थी फादर भी इनके बहुत अच्छे थे तो वो सारी जो है वो क्वालिटीज़ वो इन्होंने इनहेरिट करी ये और इनके तीन भाई बहन और भी थे. आई हैव थ्री क्लोज फ्रेंड्स इन माई चाइल्डहुड रामानंद शास्त्री अरविंदम एंड सेवा प्रकाश. ऑल दी बॉयज वेयर फ्रॉम ऑर्थोडॉक्स हिंदू ब्राह्मण फैमिलीज दे वेर वेरी क्लोज फ्रेंड्स. डॉक्टर कलाम और इनके ये तीन दोस्त जो थे और ये लोग जो थे तीनों फ्रेंड्स जो थे वो बड़े ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण फैमिलीज को बिलोंग करते थे बहुत ही पुराने विचारों के अपने ट्रेडिशंस कस्टम्स से जो है बिल्कुल दे स्टिक टू देयर ओल्ड ट्रेडिशंस एंड कस्टम्स. एज चिल्ड्रन नन ऑफ अस एवर फेल्ट एनी डिफरेंस अमंगस्ट आवरसेल्व्स बिकॉज ऑफ आवर रिलीजियस डिफरेंसेस इन अपब्रिंगिंग. जब छोटे थे तो बच्चों में इतना नहीं रहता है कि ये हिंदू है ये मुस्लिम है इसको क्यों बिठाओ उसे पास बिठाओ ये फीलिंग नहीं आती है. स्लोली स्लोली ना ये जो है ये आने लगता है और डिफ्रेंशिएट करने लग जाते हैं. दैट इज नो डाउट वेरी बैड. इनफैक्ट रामानंद शास्त्री को दुसल नाम पक्षी लक्ष्मणा शास्त्री द हाई प्रीस्ट ऑफ रामेश्वरम टेम्पल. अब इनके जो एक दोस्त थे तीनों में से रामानंद शास्त्री जो थे उसके पिताजी जो थे वो जो रामेश्वरम का जो टेम्पल था उसके सबसे बड़े जो थे वो प्रीस्ट थे पंडित थे. लेटर ही टुक ओवर द प्रीस्टहुड ऑफ रामेश्वरम टेम्पल फ्रॉम हिज फादर. फिर जो है रामानंद शास्त्री ने वो जगह ले ली थी अपने पिता से के पिता जो है बूढ़े हो गए वो नहीं वहाँ पर जा पा रहे थे मंदिर में तो उन्होंने इस उनके बेटे ने रामानंद ने इनकी दावत जगह ले ली थी. अरविंदन वेंट इनटू द बिजनेस ऑफ अरेंजिंग ट्रांसपोर्ट फॉर विजिटिंग पिलग्रिम्स एंड सेवा प्रकाशन बिकेम ए कैटरिंग कॉन्ट्रैक्टर फॉर द सदर्न रेलवेज. ये इनके तीनों फ्रेंड्स ने अपनी अपनी लाइन बड़े हो गए थे तो अपनी अपनी लाइन उन्होंने ले ली. During the annual Shri Sita Rama Kalyanam ceremony, our family used to arrange boats with a special platform for carrying items of lot from the temple to the marriage site, situated in the middle of the pond called Ramatirtha, which was near the house. और क्या होता था वहाँ पर एनुअल फंक्शन होता था एक सेरेमनी होती थी और उसमें जो है लोग आते थे तो इनकी फैमिली जो थी वो क्या करती थी बोट्स से और उन जो पिलग्रिम्स आते थे उनको तीर्थ यात्री पिलग्रिम्स जो होते हैं वो उनको जो है बोट में बैठा के उसी जगह पहुँचाते थे. इवेंट्स फ्रॉम द रामायण एंड फ्रॉम द लाइफ ऑफ द प्रॉफिट वेयर द बेड टाइम स्टोरीज माय मदर एंड ग्रैंड ग्रैंड मदर वो टेल द चिल्ड्रन इन द फैमिली. और जब बच्चे सोने का टाइम होता था तो उनकी माँ और ग्रैंड मदर जो है वो रामायण की स्टोरी सुनाती थी और इस तरह से जो है ये उनका सुनाते सुनाते बच्चे सो जाते थे. One day when I was in the fifth standard at the Rameshwaram Elementary School,
A new teacher came to our class. I used to wear a cap which marked me as a Muslim, and I always sat in the front row next to Ramananda Sastri, who wore the sacred thread. तो ये अपने याद करके बता रही हैं डॉक्टर कलाम कि जब मैं फिफ्थ क्लास में था और रामेश्वर एलिमेंट्री स्कूल में था तो वहाँ पर एक नई टीचर आए. नई टीचर जब आए तो ये फर्स्ट रो में बैठते थे एंड ही यूज्ड टू वेयर अ कैप जो मुस्लिम्स लगाते हैं वो वाली कैप ही लगाते थे. और इनके बगल में जो है फ्रंट रो में बैठते थे रामानंद शास्त्री. अब चूँकि वो एक ब्राह्मण परिवार से थे रिमेंबर, सो वो जो एक सेक्रेट थ्रेड जो हिंदू पहनते हैं स्पेशली द प्रीस्ट को पहने रहते हैं ऐसे ना वो पहने हुए थे. द न्यू टीचर वुड नॉट स्टमक अ हिंदू प्रीस्ट सन सिटिंग विद अ मुस्लिम बॉय. इन अकॉर्डिंग्स विद अ सोशल रैंकिंग एज द न्यू टीचर सॉ इट आई वाज आस्क्ड टू गो एंड सिट ऑन द बैक बेंच. अब वो नया टीचर था उसको तो मालूम नहीं था कि पक्के दोस्त हैं या बहुत पहले से बैठ रहे हैं सब तीनों फ्रेंड्स और डॉक्टर कलाम. तो उसने ये देखा कि एक मुस्लिम के बगल में एक प्रीस्ट का बेटा बैठा हुआ है ब्राह्मण बैठा हुआ तो ये बात उनको डाइजेस्ट नहीं हुई. उन्होंने तुरंत जो है डॉक्टर कलाम से कहा उठो और सबसे पीछे वाली बेंच पर जाके बैठ. आई फेल्ट वेरी सैड एंड सो डिड रामानंद शास्त्री. ही लुक्ड अटरली डाउनकास्ट एज आई शिफ्टेड टू माय सीट इन द लास्ट रो. The image of him peeping when I shifted to the last row left a lasting impression on me. और ये जब आखिरी में जाके बैठे आखिरी रो में तो इनके फ्रेंड जो था रामानंद शास्त्री वो इतना ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया ही फेल्ट वेरी बैड कि उसकी आंखों में आंसू आ गए जब ये कलाम पीछे जाके बैठे आफ्टर स्कूल. और ये जो उसका देख के उसकी आंखों में आंसू वो चीज़ जो है डॉक्टर कलाम कह रहे हैं कि मैं कभी नहीं भूल पाया. After school, we went home and told our respective parents about the incident. Lakshmana Shastri summoned the teacher and in our presence told the teacher that he should not spread the poison of social inequality and communal intolerance in the minds of innocent children. So, क्या हुआ कि स्कूल के बाद में जब बच्चे घर गए तो उसने जाके अपने घर पे बताया. उनके पिताजी थे लक्ष्मण शास्त्री. उन्होंने संबंध टीचर टीचर को बुलाया और उसे बोला बच्चों के सामने बोला कि इस तरह की जो है आप कम्युनलिज्म मत खिलाइए. ये हिंदू ये मुस्लिम नहीं बैठेगा उसके पास तो ये मुस्लिम है तो पीछे जाके बैठो तो आगे बैठो. इस तरह की जो है बातें आप बच्चों के दिमाग में नहीं डालें. ही ब्लंटली आस्क्ड द टीचर टू आइदर अपोलोजाइज और क्विट द स्कूल एंड द हाई. तो बोले कि या तो आप बच्चे से माफ़ी मांगो या इस चीज़ के लिए या फिर आप जो है ये जगह ही छोड़ो स्कूल छोड़ दो ये जगह भी छोड़ो. नॉट ओनली डिड द टीचर रिग्रेट हिज बिहेवियर विद अ स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ कन्विक्शन बिलीफ जो है लक्ष्मण शास्त्री कन्वे अल्टीमेटली रिफॉर्म दिस यंग टीचर. और इस तरीके की बिहेवियर जो था उससे एक बहुत बड़ा जो है चेंज आया था उस यंग टीचर में कि इस तरह से नहीं करना चाहिए. आप कम्युनिज्म फैला रहे हैं कि आप टीचर हो आप सबको जो है इक्वल बताओ आप तो इनक्वालिटी बचा रहे हो कि ये यहाँ बैठेगा ये मुस्लिम है ये इस परिवार से आप पीछे जाओ इधर नहीं. तो डोंट स्प्रेड दिस. ऑन द होल द स्मॉल सोसाइटी और रामेश्वरम वॉज वेरी रिजिड इन टर्म्स ऑफ सेग्रीगेशन ऑफ डिफरेंट सोशल ग्रुप्स. However, a science teacher, Seva Subramania Iyer, though an orthodox Brahmin with a very conservative wife, was something of a rebel. वहाँ वैसे जो थे सब लोग बड़े स्ट्रिक्ट थे स्ट्रिक्ट और अपने मतलब ग्रुप्स के भी जो है सोशल ग्रुप्स जो बने हुए थे और उन्हीं में जो थे एक के स्कूल में एक साइंस टीचर थे जिनका नाम था सेवा सुब्रमणिया अय्यर. वो भी ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण फैमिली से थे और लेकिन क्योंकि मतलब जरा बाहर एक्सपोज थे तो वो देखते रहते थे कि क्या समय है. लेकिन उनकी वाइफ जो थी वो बहुत स्ट्रिक्ट थी वेरी ऑर्थोडॉक्स. वो ही डिड नॉट ही डिड हिज बेस्ट टू ब्रेक सोशल बैरियर्स सो दैट पीपल फ्रॉम वेरिंग बैकग्राउंड्स कुड मिंगल इजी. और ये जो सेवा सुब्रमण्यम जो थे उन्होंने बहुत कोशिश करी कि लोगों में जो है ये डिवाइडेड इनटू डिफरेंट ग्रुप्स इनइक्वालिटी कास्टिज्म इसको ख़त्म किया जाए मिटाया जाए. और ये आसान भी नहीं था इतना
पीपल ऑफ द बिग सिटीज और वो बहुत समय जो है डॉक्टर कलाम के साथ में बिताते भी थे. वन डे ही इनवाइटेड मी टू हिज होम फॉर अ मील. हिज वाइफ वाज हॉरिफाइड एट द आइडिया ऑफ अ मुस्लिम बॉय बीइंग इनवाइटेड टू डाइन इन अ रिचुअली प्योर किचन. तो एक दिन की बात है, सेवा सुब्रमण्यम अय्यर ने क्या किया, इनको कलाम को बुलाया अपने घर खाने के कि तुम जो है मेरे घर खाने पे आओ. इनकी वाइफ को जब पता चला तो वो बोली, ये कैसे, हमारा तो जो है वहाँ पर रसोई में किचन में बिल्कुल प्योर है और यहाँ कोई एक मुस्लिम कैसे आके बैठ सकता है. एज इट इज इन मैनी हिंदू फैमिलीज दे रिमूव देयर स्लीपर्स आउटसाइड देन ओनली दे एंटर द हाउस. इफ एट ऑल यू हैव सीन कि कई फैमिलीज में आज भी है ये, एक तो जो है कि बाहर की डर्ट को चप्पल या शूज जो भी आ रहे हैं वो घर के अंदर डस्ट एंड ऑल पार्टिकल्स रविश वो जो है घर के अंदर एंटर नहीं होते, घर साफ रहता है और प्योरिटी बनी रहती है. तो उसी प्रकार से जो था ये जो अय्यर थे ये साइंस टीचर, उनकी वाइफ को जब ये पता चला तो बिल्कुल कहीं ये कैसे हो सकता है कि हम उसको अपनी रसोई में बिठा के उसको खिलाएं, हमारी रसोई तो इतनी प्योर है. She refused to serve me in her kitchen. Seva Subramanian Iyer was not butter, nor did he get angry with his wife, but instead served me with his own hands and sat down beside me to eat his meal. So, जो आइयर थे उनके टीचर, उन्हें कोई बुरा नहीं लगा. उन्हें कहा ओके, मेरी वाइफ she is not ready to serve him, so no problem. He himself served Kalam the meals. And besides this, वो उसके पास में बैठ के उन्होंने भी भोजन किया. His wife watched us from behind the kitchen door. I wondered whether she had observed any difference in the way I ate rice, drank water or cleaned the floor after the meal. अब इनकी जो अय्यर थे साइंस टीचर, उनकी वाइफ जो है वो वहाँ दरवाजे के तरफ से देख रही थी कि जो है मेरा हस्बैंड उसी के पास में बैठे हुए और खाना खा रहे हैं. अब वो कलाम को उन्होंने सोचा कि उनकी वाइफ ये देख रही होगी कि मतलब मैं मुस्लिम हूँ तो शायद किसी और तरीके से खाना खाता होगा, लेकिन ऐसा तो कुछ नहीं था. वो वहीं से देख रही थी और फिर खाना खाने के बाद में कलाम ने वो फ्लोर भी पोछा. आप जो है जहाँ पर गांव में भी अगर आप विलेजेस में आप जाते हैं तो खाना खाने के बाद में वो जो है फ्लोर भी पोछ देते हैं इनके. अभी तो ये है कि डाइनिंग टेबल्स एंड एक्सेट्रा पे वी हैव आवर मील्स. When I was leaving his house in Seva Subramanian Iyer invited me to join him for dinner again the next weekend. उनका खाना हो गया जब वो बाहर जाने लगे तो अय्यर साइंस टीचर बोले कि नेक्स्ट वीक जो है तुम रात का खाना मेरे साथ में ही खाना. विद प्लान वेन ऑब्जर्विंग माई हेजिटेशन ही टोल्ड मी नॉट टू गेट अपसेट सेइंग वंस यू डिसाइड टू चेंज द सिस्टम सच प्रॉब्लम्स हैव टू बी कन्फ्रंटेड. तो अब ये जब ऐसा सुना कलाम ने तो बस वही डिस्टर्ब बिल्कुल शॉक कि इनकी वाइफ जो है वो तो आई नहीं, उसने खाना सर्व नहीं किया, इन्हीं को करना पड़ा और उसके बाद भी ये मुझे दोबारा से बुला. तो मिस्टर आइए समझ गए, वो बोले कि नहीं कोई बात नहीं, आप डिस्टर्ब नहीं हो, डोंट टेक एनी टेंशन. अगर हम कोई चीज़ चेंज लाते हैं किसी भी चीज़ में सो नेचुरली दीज प्रॉब्लम्स विल कम, सो डोंट गेट डिस्टर्ब. When I visited his house the next week, Seva Subramanian Iyer's wife took me inside the kitchen and served me food with her own hands. And this was the change just seen. That lady was looking from behind the door of the kitchen. She was watching her husband serving the food and sitting and eating next to Kalam. लेकिन ये change आया उसमें, जैसे कि Mr. Iyer ने कहा था कि अगर हम कोई बदलाव चाहते हैं या कुछ बदलना चाहते हैं प्रॉब्लम्स तो आएंगी ही. अब पहली बार तो मिस्टर आइयर की वाइफ ने तो बिल्कुल मना ही कर दिया था और उन्होंने सर्व भी नहीं किया, उसे देख रही थी. मे बी उनको लगा होगा कि वो भी तो उसी तरीके से खा रहा है जैसे उसका हस्बैंड खा रहा है, पानी भी वैसे ही पी रहा है. तो इस बार जब उन्होंने बुलाया मिस्टर आइयर ने तो ये चेंज हुआ कि मिसेज आइयर ने खुद जो है वो भोजन सर्व किया. आइयर वाइफ टोल्ड मी टू बी इनसाइड द किचन and served me food with her own hands. उन्होंने खुद उन्हें खाना खिलाया. Then the Second World War was over and India's freedom was imminent. Indians will build their own country, declared Gandhi ji. The whole country was filled with an unprecedented optimism. I asked my father for permission to leave Rameshwaram
and study at the district headquarters in Ramathampura. फिर इंडिपेंडेंस हो गया, इंडिया बिकेम फ्री, तो गांधी जी ने बोला पूरा जो है इंडिया विल अ न्यू नेशन. फिर इन्होंने अपने फादर से कहा कलाम ने कि मैं जो है बाहर जाना चाहता हूँ पढ़ने के लिए. डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स जो थे वहाँ पर रामानाथपुरम थे, वहाँ पर भी जाके पढ़ना चाहता हूँ. जो मी आज थिंक कलाम अब आई नो यू हैव टू गो अवे टू ग्रो, मतलब इनकी फादर बहुत अंडरस्टैंडिंग थे, तो उन्होंने बोला कि हाँ मुझे मालूम है कि यू हैव टू लर्न, अगर तुमको सीखना है एक्सपीरियंस लेना है तो तुमको इस जगह से जाना पड़ेगा. डज द सीगल नॉट फ्लाई अक्रॉस द सन अलोन एंड विदाउट अ नेस्ट, भाई जब तक आप अकेले नहीं रहोगे या कोशिश नहीं करोगे तब तक आप नहीं सीख सकते. एक छोटा बर्ड का बच्चा भी जो है धीरे धीरे जो है वो उड़ना सीखता है, उसकी मम्मी सिखाती है उसको, आप उसको अपने आप कोशिश करनी है. हमेशा तो पेरेंट्स साथ में ही रहेंगे, सो यू हैव टू ट्राई ऑन योर ओन. हमारी जो दीदी हमने आपको बताया कैसा है क्या है, रेस्ट इज अप टू यू. सो इन द सेम वे से कि अब जो है अकेले रहना कैसे करते हैं मैनेज, यू हैव टू लर्न ऑन योर ओन. ही कोटेड खली के ब्रह टू माई सिस्टर मदर, योर चिल्ड्रेन आर नॉट योर चिल्ड्रेन, दे आर द सन्स एंड डॉटर्स ऑफ लाइफ लॉन्गिंग फॉर इटसेल्फ, दे कम थ्रू यू बट नॉट फ्रॉम यू, यू मे गिव देम योर लव बट नॉट योर थॉट्स, फॉर दे हैव देयर ओन थॉट्स. हम उनको जो है चिल्ड्रेन को हम उनको रास्ता बता सकते हैं, जबरदस्ती धकेल नहीं सकते. आप उनसे अपने थॉट्स उनके अपने विचार उनमें जबरदस्ती नहीं कर सकते, उनके अपने विचार. टाइम इज चेंजिंग, टाइम इज चेंज एंड सो इज द सिचुएशन द कंडीशन एंड अकॉर्डिंग टू दैट वी हैव टू कोप विद, है ना. तो उसके हिसाब से जो है हमें चेंज करना पड़ता है. तो आप चिल्ड्रंस को वो कह रहे हैं कि वी कैन गिव देम लव, वी कैन गाइड देम, लेकिन अपने थॉट्स हम उसमें नहीं डाल सकते. We can show them the way, the right way. Rest is up to them. The chapter is here. Okay, now we do the question answers. Where was Abdul Kalam's house? His house was on the Moss Street in Rameshwaram. Do you think Beenamani is the name of? Give a reason for your answer. Beenamani is the name of a newspaper. Abdul Kalam attempts to trace the Second World War's news in the headlines of this newspaper. Kya tha Beenamani? Wo ek newspaper ka naam tha. Who was Abdul Kalam's school friends? What did they later became? Unke teen friends the na? So who were they? We have to quote the names of the of his friends. Ramananda Shastri, Aravindam and Seva Prakashan were his school friends. Ramananda Shastri to priest ban gaye the, unke father ki jagah unhone le li thi Rameshwaram temple mein, hai na. Aravindam jo the wo transport unne kar diya tha domestic pilgrims, hai na, wo teerth yatri ko lane le jane ka transport shuru kar diya tha. Ab Seva Prakashan jo the unhone catering ka kaam shuru kar diya, कॉन्ट्रैक्टर बन गए थे सदर्न रेलवे में. ठीक है, नाउ हाउ डिड अब्दुल कलाम अर्न हिज फर्स्ट वेजेस, पहली कमाई उन्होंने कैसे अर्न करी, इसमें अब्दुल कलाम ने. अब्दुल कलाम अर्न हिज फर्स्ट वेजेस बाय डिस्ट्रीब्यूटिंग न्यूज़पेपर्स. आप देखिए कि एक साधारण से परिवार में जन्म हुए बालक, बिल्कुल ऑर्डिनरी, जिनको कि केवल जो नेसेसिटीज़ होती थी, मेडिसिन है, खाना है, कपड़े हैं, अननेसेसरी कोई लग्जरीज नहीं जिसने कभी इंजॉय करी, न्यूज़पेपर बेचे, टैमरिंड सीड्स बेची और वो 11th प्रेसिडेंट नॉमिनेट हुए थे हमारे देश के. हैड ही अर्न एनी मनी बिफोर दैट, इन व्हाट वे? Yes, he earned money before also. He used to collect the tamarind seeds
डोमिनेंट सीट्स इमली की बीजें जो हैं वो भी इकट्ठी करते थे पहले और मॉस स्ट्रीट में एक दुकान की प्रोविजन की वहाँ पर ही जाके बेच देते थे। और डेज कलेक्शन पैशन दी सम ऑफ वन आनी और पूरे दिन की इकट्ठा करने के बाद जब ये बेचने जाते थे तो इनको करीब एक आना मिल जाता था। हाउ डज दी ऑथर डिस्क्राइब हिज फादर हिज मदर एंड हिमसेल्फ। हिज फादर को कैसे डिस्क्राइब किया है? डॉटर डिस्क्राइब हिज फादर एज अ वाइज एंड जेनरस पर्सन एंड दिस जेनरोसिटी ही इनहेरिटेड कलाम इनहेरिटेड फ्रॉम हिज फादर। ही फेल्ट हैप्पी व्हेन ही हेल्प्ड अदर्स। ही डिड अ लॉट ऑफ सेम फॉर्मल एजुकेशन एंड रिचेस। ही डिड नॉट हैव मच फॉर्मल एजुकेशन, बहुत ज़्यादा एजुकेटेड नहीं थे। He was a man of confidence and great wisdom. बहुत अपने आप में आत्मविश्वास था, सेल्फ कॉन्फिडेंस था उनको, इनको सलाम की पालन। He avoided inessential comforts and luxuries. जो ज़रूरी है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन unnecessary expenditure, शो बिजनेस ही अवॉइडेड। His mother was a noble and kind-hearted woman. She used to feed a large number of people. She had all the attributes of a typical Indian mother, very caring towards the husband and the children, totally devoted towards them, sacrifice, जो Indian mothers में पाया जाता है वो सारी qualities जो हिंदी कलाम की माँ में पाई जाती थी। And now himself, I was born into middle class Tamil family. I was a short boy with rather undistinguished looks. साधारण इंसान का पेट था, आपने देखा ही है फोटोग्राफ्स में उनको देखा है, बट वेरी इंटेलिजेंट जीनियस मैन। बॉर्न टू टॉल एंड हैंडसम पेरेंट्स, आई स्टडीड फिजिक्स एंड एरोस्पेस इंजीनियरिंग एंड बिकेम अ साइंटिस्ट। उनकी कड़ी मेहनत, उनका डिटर्मिनेशन एंड विद गॉड्स ग्रेस अबव ऑल ही बिकेम साइंटिस्ट एंड वाज इलेक्टेड एज द 11th प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। What characteristics does he say he inherited from his parents? What characteristics he inherited? Helping nature, generosity, kind, patience. ये सारी qualities कहाँ से? वो parents ही तो inherit करते हैं ना अपन। So, daughter inherited certain qualities from his parents. He learned lessons in honesty and integrity from his parents. He was self-disciplined because of his parents' life. इधर उधर नहीं भटके, छोटे से ही देखे उन्होंने, देखा उनके फैमिली का क्या था, किस तरीके से थे। नॉट वेरी रिच, मिडिल क्लास फैमिली थी, बिल्कुल जितना जरूरी था उतना मिलता था, कभी अननेसेसरी डिमांड्स नहीं रखी। ये सारी चीज़ें नहीं तो ये भी चाहिए वो भी चाहिए, इतना डिमांडिंग सॉर्ट ऑफ बॉय। ही वॉज नेवर दैट सॉर्ट ऑफ बॉय। ही वॉज सेटिस्फाइड इन व्हाटएवर ही हैड। शॉर्ट, नॉट टॉल, सिंपल ऑर्डिनरी लुकिंग, बिल्कुल साधारण से बच्चा था वो, लेकिन वेरी ब्रेनी। सो जो है ये हमने कहाँ से अपनी क्वालिटीज इनहेरिट करी थी? अपने पेरेंट्स से। माँ की देखिए चैप्टर में शुरू में था कि जितने इनके फैमिली मेम्बर्स नहीं थे उससे ज़्यादा तो बाहर के लोग आके इनके यहाँ खाना खा जाते थे। तो माँ जेनरस थी, काइंड हार्टेड थी, केयरिंग थी, तभी तो खिलाती थी सबको खाना बाहर के भी, नहीं तो कौन करेगा? नोबडी इज रेडी टू फीड एनीबडी। और रोज होता था ऐसा, ये नहीं कि कभी हो रहा हो, जो जिसकी तबादले के लिए चला आता था और उनकी माँ उनको भोजन भी कराती थी। This is generosity, kindness, which he, Kalam's mother shared on the outsiders as well. बाहर के लोगों में भी घर के तो जो हैं सो है ही, वो तो आप ड्यूटी है करेंगे ही, लेकिन बाहर की करने के लिए हम कोई पोस्ट नहीं है। We are not bonded to serve them, to feed them, लेकिन वो खुशी से करती थी। So this generosity, helping others, विदाउट एनी सेल्फ इंटरेस्ट, सेल्फलेस जो है, अगर स्वार्थ के रिटर्न के सेवा करना, वो बहुत बड़ी बात होती है। वरना हर कोई जो हेल्प करता है
वो कुछ ना कुछ कि हमें इसके रिटर्न में क्या मिलेगा। हम सेल्फिश उठाते हैं आपके डील्स, सेल्फिश जब होते हैं तो फिर उसका कोई फायदा नहीं होता। सेल्फलेस सर्विस जो है दैट विल सडनली कम बैक इन फॉर्म एनी फॉर्म ऑफ, अभी नहीं तो कभी ना कभी उसको आपका रिटर्न जरूर मिलेगा सेल्फलेस सर्विस का। आपसे काम करिए, आपसे ट्रैक्शन करिए, लीव रेस्ट एट द हैंड्स ऑफ गॉड ऑलमाइटी एंड सी हाउ डॉक्टर कलाम इज जीनियस, इज इंटेलिजेंस एंड डिटर्मिनेशन, वॉज वेरी मच इंटरेस्टेड इन एरोस्पेस एंड साइंस। इन्होंने रिसर्च सेंटर ज्वाइन कर लिया था जिसके इनके पास पैसा भी नहीं था इनके फादर के पास, इनकी बहन ने अपनी ज्वेलरी रखी थी, मॉर्गेज करी थी और उसके अगेंस्ट पैसा लिया था और इनकी फीस भरी थी। और जब ये पढ़ लिए ना जॉब लग गया तो इन्होंने जब इनको मिला पैसा तो इन्होंने सबसे पहले अपनी बहन के जेवर छुड़ा लिए। सारे बच्चे कहाँ से सीखेंगे अगर उन्हें नहीं हेल्प करते तो क्या होगा? ये भी बिल्कुल जो है जैसे और बाकी साधारण लोग भी उस तरह से करते, ये नहीं पढ़ पाते, नहीं साइंटिस्ट बन पाते, कुछ और बनते। लेकिन इनकी बहन ने इनकी हेल्प करी। ये सब बच्चे अपने पेरेंट्स को देखते थे ना कि किस तरह के पेरेंट्स हैं, दे वर प्रोजेक्ट इन द सेम एटमॉस्फेयर हेल्पिंग अदर्स। अपने यहाँ तो उनके भाई थे, उन्होंने अपने जेवर रख के ज्वेलरी रख के और फीस दी थी एंड इवन ही फुलफिल्ड हिज प्रॉमिस। द डे ही गॉट मनी ही ब्रॉट बैक हर ज्वेलरी। उन्होंने भी अपना वादा पूरा किया, जब जैसे ही उनको पैसा मिला वैसे ही उन्होंने अपनी बहन के जेवर छुड़ाए। अगर उनकी बहन उस वक्त नहीं लेती तो उनके फादर के पास तो नहीं था, कैसे होता, कैसे फीस जाती। सो दिस इज जेनरोसिटी, काइंडनेस, what each and every member, all the brothers and sisters, they possess, है ना? उनके brothers जो sisters थे बाकी तीन सब में ही थी, भी एक ही वातावरण में हैं, एक ही parents के बच्चे हैं, सभी इनहेरिट कर रहे हैं, कोई कम कोई ज़्यादा, बस अंतर ये है। ओके डॉक्टर कलाम द चैप्टर इज क्लियर एंड द क्वेश्चन आंसर्स एज वेल, what he inherited from his parents, Dr. Kalam, and he has described about his father, his mother and himself as well, the qualities which they possessed, वो गुण जो पाए थे उसने देखे ऑब्जर्व किए अपने माता पिता में और उनसे इनहेरिट किए। तो बच्चों में आते ही हैं कि कहीं कम किसी में ज़्यादा, तो ये क्वालिटीज जो थी वो डॉक्टर कलाम के लाइफ लॉन्ग उसके काम है। 11th प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, मिसाइल का किसने निर्माण किया था? अभी तो उनको मिसाइल मैन कहा जाता है। वो तोहफा, वो सौगात भारत को जो मिली वो डॉक्टर कलाम के द्वारा ही मिली थी। वेरी जीनियस, वेरी इंटेलिजेंट मैन। Okay, the chapter clear and the question answers. Thank you.